साइंस के अकॉर्डिंग ये है 5 सबसे अनोइंग साउंड्स। देखते हैं क्या हम ये पांचों लेवल्स पास कर पाते हैं। भाई जो उसने डकार मारा है ना लास्ट में खट्टा सा, मुझे लग रहा है मेरे मुंह पे मारा हो किसी ने। ओके ये इतनी बुरी नहीं थी। मुझे गुस्सा आता है इस आवाज से। ओके नॉट बैड। मुझे सबसे गंदी लगती है ये आवाज। आपको सबसे गंदी आवाज कौन सी लगती है कमेंट्स में बताना।